नमस्कार, न्यूज 69 में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता। चलिए बढ़ते हैं खबर की ओर। दमोह जिले की हीरा सिंह की बेटी गरिमा को एक सप्ताह से लगातार खांसी हो रही थी। हालत बिगड़ने पर परिवार ने पहले उसे निजी अस्पताल में दिखाया, जहां प्राथमिक इलाज के बावजूद कोई सुधार नहीं हुआ। जब एक्सरे किया गया तो डॉक्टरों को उसके फेफड़े में किसी अजीब वस्तु के फंसे होने की आशंका हुई। गरिमा को तुरंत जबलपुर मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया। 26 अक्टूबर की रात को बच्ची को मेडिकल कॉलेज के बाल रोग विभाग में भर्ती किया गया। ईएनटी विभाग की टीम ने तुरंत जांच पर पाया कि दाहिने फेफड़े की मुख्य श्वास नली में एलईडी लाइट फंसी है। इतनी छोटी बच्चे के फेफड़े से ऐसी वस्तु निकलना बेहद जटिल और जोखिमपूर्ण था। डॉक्टरों की टीम ने तत्काल ब्रोंकोस्कोपी और एलईडी लाइट को सफलतापूर्वक निकाल लिया। डॉक्टरों के अनुसार थोड़ी सी देरी में घातक साबित हो सकती थी। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप बने रहिए न्यूज 69 के साथ। नमस्कार।